हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको 3 चीज़ें बताने वाला हूँ। फर्स्ट टेस्ट लैम्प, सेकंड इलेक्ट्रिक हीटर एंड थर्ड इलेक्ट्रिकल रेगुलेटर। तो इसके बाद भी मैं बहुत सी वीडियो रखने वाला हूँ, तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। सबसे पहले हम देखते हैं टेस्ट लैम्प। तो टेस्ट लैम्प कैसे बनाते हैं, उसकी वायरिंग किस तरह होती है और वो कैसे वर्क करता है। तो देखिए, ये जो वायर हैं, ये 2 वायर आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये पहला वायर, इसके 2 टर्मिनल, ये दूसरा वायर, इसके 2 टर्मिनल। अब ये 2 वायर में से कौन सा वायर बीच में से ब्रेक है, उसको हमें चेक करना है, तो टेस्ट लैम्प की जरूरत पड़ेगी। तो ये हमारे पास टेस्ट लैम्प है, हमने बनाया है। अगर वायर कनेक्टेड होगा तो हमारा लैम्प जो है कि ऑन हो जाएगा। फर्स्ट वायर हमने देखा कि वायर बीच में से ब्रेक नहीं है, इसलिए हमारा लैंप ऑन हो गया। अब ये दूसरा वायर है, तो ये अगर बीच में से ब्रेक है तो ये लैंप ऑन नहीं हो रहा है। फिर से देखिए, ये ऑन, यानी ये वायर ओके है, कहीं ब्रेक नहीं हुआ बीच में से, और ये ओके नहीं है, बीच में से ब्रेक हो चुका है। ऐसे ही अगर बहुत लंबे वायर हो, वायर के रोल हो और उसके 2 टर्मिनल निकले हो, हमें चेक करना हो कि वायर बीच में से ब्रेक तो नहीं है, तो हम ये इजीली टेस्ट लैम्प से हम उसे चेक कर सकते हैं। अब आगे हम देखेंगे इलेक्ट्रिकल रेगुलेटर। तो रेगुलेटर सिंपली कैसे वर्क करता है उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूं। तो ये हमारे पास एक कप है, जिसमें हमने मिनरल वाटर डालना है। ये मिनरल वाटर में डाल रहा हूं। अब ये मिनरल वाटर के अंदर मैंने ये टेस्ट लैम्प का दोनों जो टर्मिनल है उसमें डुबो दिया है। अब ये डुबोने के बाद ये टेस्ट लैम्प जो है कि ऑन नहीं हुआ है, पूरी तरह ऑन नहीं हुआ है। तो आप देख रहे हैं इस कप में मिनरल वाटर डाला गया है। मिनरल वाटर के कारण ये दोनों टर्मिनल जो टेस्ट लैम्प के हैं वो हम अंदर डुबो रहे हैं, फिर भी ये चालू नहीं हो रहा है। ओके, क्योंकि ये कंटिन्यूटी नहीं बना रहा है। अब इसका वोल्टेज चेक किया जाए तो वोल्टेज भी आपको बताएगा। देख लीजिए वोल्टेज, तो वोल्टेज कितना है, 15 वोल्टेज है। देखिए वोल्टेज 15 है, तो ये रेगुलेट करेगा वोल्टेज को। अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रहा हूँ, कंटिन्यूटी बनाए इसके लिए, और ये एकदम एक चुटकी जितना डाल रहा हूँ, तो लैंप थोड़ा सा ग्लो मारेगा। देखिए, आप ध्यान से देखिए, लैंप थोड़ा सा ग्लो मार रहा होगा, पूरी तरह ऑन नहीं हुआ, थोड़ा सा इसने ग्लो मारा है। अब वोल्टेज देखिए कितना हुआ, वोल्टेज पहुंचा है 56। ये वोल्टेज धीरे धीरे बढ़ेगा जैसे जैसे हम इसकी कंटिन्यूटी बढ़ाएंगे। जैसे जैसे इसकी कंटिन्यूटी बढ़ाएंगे, हम इसमें NaCl यानी नमक डालेंगे। देखिए, जैसे ही नमक डाल रहा हूँ ऐसे ही उसका लैम्प का ग्लोइंग बढ़ रहा है, और वोल्टेज भी आप देख सकते हैं कितने तक पहुंचा है। वोल्टेज पहुंच चुका है 83 वोल्टेज। ओके, और मैं इसमें डालते जा रहा हूँ। देखिए, आप ध्यान से, जैसे ही डाल रहा हूँ वैसे ही इसका ग्लो बढ़ रहा है, लाइट बढ़ रही है इसकी। अब ये पूरी तरह से वायर पानी के अंदर रहते हुए कनेक्ट हो गया है, और वोल्टेज हो चुका है 215, 220। तो ये था रेगुलेट करना। अब ये मैंने लैंप को रेगुलेट किया है। एक्चुअली हमारे घरों में लैंप को रेगुलेट नहीं करते हैं, फैन को रेगुलेट करते हैं। तो हमारे पास फैन भी है। अब ये फैन को मैं रेगुलेट करके बताने वाला हूँ। तो अभी आप रेगुलेटर का यूज जो हमारे घरों में होता है, फैन को रेगुलेट करना, सीलिंग फैन या टेबल फैन, जिसमें धीरे धीरे फैन की स्पीड बढ़ाई जाती है, धीरे धीरे 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर। तो उसमें कुछ नहीं होता है, सिर्फ वोल्टेज ड्रॉप होता है। कि वोल्टेज जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे फैन की स्पीड बढ़ते जाती है। तो मैं आपको 0 से स्टार्ट करके बताऊंगा। पहले हमने कप में लिया है मिनरल वाटर। ये मिनरल वाटर मैंने कप किया, इसमें मैंने दोनों टर्मिनल डाल दिए हैं।
फैन के और लाइट दोनों कनेक्टेड है। फैन अभी देखिए एकदम स्टॉप है, इसकी कंडीशन अभी बंद है, जरा भी ये रोटेट नहीं हो रहा है। जिसमें मैं थोड़ा सा नमक डालूंगा तो उसकी स्पीड थोड़ी बढ़ेगी। मैंने डाला है, अभी इसकी स्पीड धीरे से बढ़ने वाली है। फैन की तरफ रखो। लाइट तो ग्लो होनी स्टार्ट हो गई है, लेकिन फैन अभी नहीं चल रहा है। थोड़ा और इसमें नमक डाल रहा हूं मैं, ये मैंने डाला। देखिए अब फैन धीरे धीरे स्टार्ट हो गया है, लेकिन इसकी स्पीड अभी एकदम स्लो है। समझिए 1 नंबर पे चल रहा है। अब हम धीरे धीरे इसकी स्पीड बढ़ाते हैं। ये लैंप का जो लाइट है वो भी देखिए एकदम कम है, यानी ये 1 नंबर पे चल रहा है। थोड़ा और इसमें नमक डालते हैं तो लाइट की स्पीड भी बढ़ेगी, अरे सॉरी, लाइट की ब्राइटनेस भी बढ़ेगी और फैन की स्पीड भी बढ़ रही है। देखिए लाइट का ग्लो बढ़ रहा है, इसका मतलब फैन उसकी स्पीड बढ़ा रहा है। जैसे जैसे इसमें मैं नमक डालते जा रहा हूँ वैसे वैसे इसकी स्पीड बढ़ेगी और लाइट बढ़ेगा। अब इसी वीडियो में मैं आपको इलेक्ट्रिक हीटर भी बता देता हूं। आप देख सकते हैं फैन और लाइट दोनों की, लाइट की और फैन की दोनों का वोल्टेज बढ़ने से फैन स्पीड पकड़ लिया है और लाइट ने जो उसका प्रकाश है वो भी बढ़ा दिया। इधर हम इलेक्ट्रिक हीटर देखने जा रहे हैं। इलेक्ट्रिक हीटर जो दिखाई देता है पानी में डूबा है, पानी गर्म होता है, वो एक्चुअली अंदर से शॉर्ट होता है। इधर मैं सिंपली आपको सिंपल तरीके से बताने जा रहा हूँ। घर पे आप इसका डायरेक्टली प्रैक्टिकल मत करिएगा। तो देखिए इसमें ये जो 2 वायर हैं, ये 230 वोल्टेज फेज और न्यूट्रल, जो मैंने पानी में डुबो दिया है। अब जैसे ही मैं स्विच ऑन करूंगा वैसे ही इसका जो एम्पियर रेटिंग है वो बताएगा आपको कितना एम्पियर लोड ले रहा है और पानी आपको उबलता हुआ दिखाई देगा। अभी फिलहाल में इसका एम्पियर है 0, आप देख सकते हैं 0। जैसे आप स्विच ऑन करेंगे, ये स्विच ऑन, अभी इसका एम्पियर देखिए ये हो गया 2 और पानी देखिए उबल रहा है। आप ध्यान से देखिए, कैमरा नजीक लाओ, पानी आपको उबलता हुआ दिखाई दे रहा है। ऊपर से ऊपर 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 देखिए ये पानी गर्म हो चुका है और अभी उबल रहा है और इसका एम्पियर रेटिंग भी 4.3 तक पहुंच चुका है। पानी पूरी तरह से गर्म हो रहा है। और इसमें से भाप निकलनी स्टार्ट हो गई है। तो मित्रों, आज आपने देखा टेस्ट लैंप, रेगुलेटर और इलेक्ट्रिक हीटर। मैं आपसे इतनी बात कहना चाहता हूं कि आप इसे घर पे प्रैक्टिकल मत करिएगा। हो सकता है आपको शौक लगे और कुछ भी हो सकता है, तो मुझे जिस तरह मैं अभी कर रहा हूं उसको फॉलो मत करिएगा। ये आपसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं। थैंक यू।